الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا فلا تكن خامسا فتهلك أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق على رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين دل بدل سکتے ہیں جذبات بدل سکتے ہیں دل بدل سکتے ہیں جذبات بدل سکتے ہیں ملک فکر و خیال بدل سکتے ہیں دور جدید کے دن رات بدل سکتے ہیں مسلمانوں ہم بدل جائے تو ہمارے حالات بدل سکتے ہیں نہ کر تقدیر کا شکوہ مقدر آزماتا جا نہ کر تقدیر کا شکوہ مقدر آزماتا جا ملے گی خود بخود منزل قدم آگے بڑھاتا جا معزز علماء کرام اور حاضرین مجلس اور پردہ نشین ماں اور بہنیں آج کا اس مبارک اجلاس عظمت قرآن کریم ہے قرآن کریم یہ اللہ کا واحد کتاب ہے جس کا مقام دنیا کے تمام کتابوں سے بڑھا ہوا ہے قرآن کریم اللہ رب العزت کا مقدس کلام ہے اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس قرآن کریم کو نازل فرمایا اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی توریت کو نازل کیا حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی زبور کو نازل کیا حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی انجیل کو نازل کیا حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی بہت سارے صحیفے اللہ پاک نے نازل فرمایا کسی کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی لیکن جب قرآن کریم کی باری آئی تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون کہ میں نے قرآن کو نازل کیا ہے میں ہی اس کی حفاظت کرنے والا ہوں حضرات گرامی یہ واحد کتاب ہے جس کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ رب العزت نے لیا ہے یہی وجہ ہے کہ جس طریقے سے آج سے 1400 برس پہلے اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل فرمایا تھا اسی طریقے سے آج بھی ہے اور کل قیامت تک اسی طریقے سے رہے گا ایک بھی حرف رد و بدل نہیں ہو سکتا ہے ایک بھی لفظ تبدیل نہیں ہو سکتا ہے لیکن آج کے موجودہ دور میں وسیم رضوی جیسا مردود کمینہ اور مرتد انسان قرآن کریم میں تحریف کرنا چاہتا ہے قرآن کریم کی آیتوں کو نکالنا چاہتا ہے میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ اے وسیم رضوی یہ قرآن کریم اللہ رب العزت کا کلام ہے اللہ کے علاوہ کوئی دوسرے کو ہٹانے کی طاقت نہیں ہے قوت نہیں ہے اللہ رب العزت کا مقدس کتاب ہے جب تک یہ دنیا قائم رہے گی قرآن اسی آن شان کے ساتھ اس دنیا میں اس کی تلاوت ہوتی رہے گی لوگ حافظ قرآن بنتے رہیں گے اور قرآن کریم کی تعلیم ہوتی رہے گی حضرات گرامی آج کا یہ پروگرام آپ بکری بات سے چھوٹے چھوٹے معصوم بچہ قرآن کریم کی تلاوت بھی سنایا بہت سارے دعائیں بھی سنایا ہے اور تقریریں بھی سنا رہی ہیں یہ قرآن کریم کی برکت ہے یہ قرآن کریم کی برکت ہے
और इस मकतब की बरकत है कि हमारे मोहल्ले की बच्चे और बच्चियां आके इल्मे दीन हासिल करती है और कुरान करीम की तालीम हासिल करते हैं। उसके बाद ये लायक हुआ कि अपनी जुबान से कुरान करीम की तिलावत कर पाए। और आज मैं उन 10 बच्चे जो कुरान करीम का आगाज करने वाले हैं, जो कुरान करीम की शुरुआत करने वाले हैं, सबसे पहले मैं उनके वालदैन को मुबारकबाद दे रहा हूँ, क्योंकि अल्लाह के रसूल जवाब अरबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसका नाबालिग बच्चा, जिस ईमान वाले का नाबालिग बच्चा अगर कुरान करीम शुरू करता है तो अल्लाह पाक उसको बिस्मिल्लाह पढ़ने की वजह से उनके वालदैन के तमाम गुनाहों को माफ कर देते हैं। और यही वादा कुरान करीम की तकमील पर भी है कि अगर कोई नाबालिग कोई बच्चा अगर कुरान करीम नाजरा देख कर मुकम्मल किया तो उसकी बरकत से अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके वालदैन के गुनाहों को माफ कर देते हैं। कितना बड़ा मकाम, कितना बड़ा ऊंचा, ये छोटे छोटे मासूम बच्चे कुरान करीम की शुरुआत करेंगे और इस बिस्मिल्लाह इसको पढ़ने की वजह से उनके वालदैन की बख्शिश हो रही है। आज उनके वालदैन जो बच्चे शुरू करेंगे इनके वालदैन बहुत ही खुशनसीब है, बहुत ही खुशनसीब है। हज़रते ग्रामी, आज इसी मजलिस में हम और आप भी इरादा कीजिए कि मैं अपने बच्चे को कॉलेज और स्कूल में भेजने से पहले पहले इल्मे दीन और कुरान करीम की तालीम देना जरूरी है, क्योंकि सबसे पहले अपने बच्चे को मुसलमान बनाइए, ईमान सिखाइए, हलाल और हराम का तमीज आ जाए, जायज और नाजायज की तमीज आ जाए। उसके बाद अगर इतना इल्म हासिल कर लेता है आप, अब उसके बाद आप उसके स्कूल में पढ़ाइए, कॉलेज में पढ़ाइए, यूनिवर्सिटी में पढ़ाइए, कोई मुजायका नहीं है, लेकिन अपने बच्चे को ईमान सिखाइए, कुरान सिखाइए, दीनी तालीम सिखाइए, ये हम सब के लिए जरूरी है। और हमें और आपको चाहिए कि बच्चे को हाफिज कुरान बनाए। कम से कम अगर 2-3 बच्चे हैं, 2-3 लड़के हैं, तो उन 2-3 लड़कों में से एक को हाफिज कुरान बनाइए ताकि वो हमारे लिए इस दुनिया में नजात का जरिया बन जाए और आखिरत में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ सिफारिश करने वाले बन जाए। क्योंकि कुरान करीम जो हिफ्ज कर लेता है, हाफिज कुरान होता है, रिवायतों में आता है कि कल क़यामत के दिन हाफिज कुरान से कहा जाएगा कुरान पढ़ता जा, कुरान पढ़ता जा, जन्नत के सीढ़ियों पे चढ़ता जा और ठहर ठहर के पढ़ जैसा कि तूने दुनिया में ठहर ठहर के पढ़ता था। और यही नहीं बल्कि हाफिज कुरान के वालदैन, हाफिज कुरान के वालदैन हशर का मैदान होगा, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, हर शख्स परेशान हाल होगा, हाफिज कुरान को बुलाया जाएगा और अल्लाह पाक सूरज से भी ज्यादा रोशन ताज उस हाफिज कुरान के वालदैन को पहनाएंगे। लोग पूछेंगे के परवरदिगार आलम ये कौन इंसान है जिसके सर पर इतना मुबारक ताज दिया गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत कहेंगे ये वही वालदैन है जिन्होंने अपने बच्चे को हाफिज कुरान बनाया, जिन्होंने अपने बच्चे को कुरान का इल्म सिखाया। और यही नहीं बल्कि एक हाफिज कुरान अपने रिश्तेदारों में से 10 ऐसे रिश्तेदार जिनको जहन्नम में जाने का टिकट बन गया होगा और वो टिकट कन्फर्म हो गया होगा, हाफिज कुरान को मालूम होगा कि मेरे रिश्तेदार, मेरे चचा, मेरे दादा, मेरे मामू जहन्नम में जा रहा है, हाफिज कुरान दौड़ता हुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत के दरबार में हाजिर होगा और कहेगा एक परवरदिगार आलम हमारे रिश्तेदार में से हमारे मामू, हमारे खाल, हमारे खालू जहन्नम में जा रहे हैं, एक परवरदिगार आलम मैं अपने रिश्तेदारों के लिए सिफारिश करने आया हूँ। अल्लाह पाक उस हाफिज कुरान के सिफारिश को कबूल फरमाएंगे और फरिश्तों को हुक्म देंगे कि जाओ जिन लोगों को इनके रिश्तेदार में जहन्नम का टिकट कन्फर्म हो गया है सबको कैंसिल कर दो, सबको कैंसिल कर दो और उन लोगों को जन्नत में जाने का टिकट दे दो। देखिए एक हाफिज कुरान जो अपने वालदैन को सूरत से भी ज्यादा रोशन ताज पहना रहा है, हाफिज कुरान से कहा जाएगा कुरान पढ़ता जा, जन्नत के सीढ़ियों पे चढ़ता जा और अपने रिश्तेदारों में से एक
हाफिज कुरान 10 ऐसे आदमी जिनको जहन्नम का टिकट मिल गया होगा वो हाफिज कुरान अल्लाह पाक से सिफारिश करेंगे और अल्लाह पाक उसकी बरकत से 10 उनके खानदान के 10 लोगों को जन्नत नसीब फरमा देंगे। आप सोचिए, गौर करने की बात है कि कुरान करीम कितना मुकद्दस किताब है। अल्लाह के रसूल जनाब अरबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस धरती पे अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुरान की तिलावत होती है वहाँ पे रहमत के फरिश्ते बरसते हैं। अल्लाह की रहमत होती है जिस घर में कुरान करीम की तिलावत होती है उस घर में अल्लाह की रहमत होती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत उस घर में खैर व बरकत अता फरमाते हैं। आज हम अपने मुआशरे का मुआयना कीजिए, हमारे घरों में कुरान सजा कर रखा हुआ है, घर तो गुबार बैठ गया, लेकिन ये तौफीक नहीं होती है न मर्द को न औरत को कि कुरान करीम वजू करके कुरान करीम एक आयत पढ़ ले, ये किसी को तौफीक नहीं होती है। हजरात गिरामी, ये हमारे ईमान की कमजोरी है, ये हमारे ईमान की कमजोरी है। अगर एक घर में कुरान भी रखा हुआ है वहीं पे टीवी भी रखा हुआ है, अगर टीवी पे गर्दो गुबार पड़ जाए तो उसको फौरन पोछा जाता है, सफाई किया जाता है, लेकिन कुरान ताके में सजा कर रखा हुआ है, सालों साल पड़ा रहता है, उससे गर्दो गुबार रहता है, लेकिन ये तौफीक नहीं होती कि कुरान करीम खोल कर उसकी सफाई कर दिया जाए और उनकी तिलावत किया जाए। हजरात ग्रामी, अपने जिंदगी का मामूल बनाइए, अपने जिंदगी का मामूल बनाइए कि हर दिन कुरान करीम की तिलावत करना है, एक पारा हर दिन पढ़ना है। अगर एक पारा नहीं हो सके आधा पारा पढ़िए, अगर आधा पारा नहीं हो सके तो आप एक रुकू ही पढ़िए, लेकिन जरूर पढ़िए। अगर आप सुबह सवेरे उठते हैं फजर की नमाज पढ़कर कुरान करीम की थोड़ी सी तिलावत कर लेते हैं, यकीन जानिए उसकी बरकत से आपका दिन इतना अच्छा गुजरेगा, दूसरा दिन नहीं गुजर सकता। और अगर कोई ईमान वाला सुबह सवेरे फजर के बाद सूरह यासीन शरीफ पढ़ लेता है, रिवायतों में आता है कि अगर फजर के बाद सूरह यासीन पढ़ा और अगर उसी दिन इंतकाल हो गया तो वो बगैर हिसाब किताब के जन्नत में चला जाएगा। और अगर मगरिब के बाद कुरान सूरह यासीन शरीफ पढ़ता है और सुबह तक रात में किसी वक्त में अगर इंतकाल हो गया तो वो बगैर हिसाब किताब जन्नत में चला जाएगा। ये कुरान करीम की बरकत है, कुरान करीम की बरकत है। ए मुसलमानों, कुरान करीम की तालीम को फैलाओ, अपने बच्चों को भी तालीम दो और खुद भी कुरान करीम पढ़े। अगर पढ़ने नहीं आता तो कुरान करीम पढ़ना सीखे, क्योंकि कुरान करीम सीखने के लिए इल्म हासिल करने के लिए कोई उम्र मुकय्यद नहीं है। बचपन से लेकर 55 तक किसी भी उम्र में आप इल्म हासिल कर सकते हैं। आप मकतब नहीं जा सकते हैं तो गाँव के इमाम साहब हैं, मोहल्ले के मस्जिद के इमाम साहब हैं, मुअज्जिन साहब हैं, अगर कोई पढ़े लिखे हैं आप उनके पास 10 मिनट टाइम दीजिए, कुरान करीम सीखिए। और अगर कोई इंसान सीखे हुए हैं तो बहुत अच्छा, कुरान करीम पढ़ने का मामूल बनाए। हमारे उस्ताद कहा करते थे कि अगर कोई ज़ईफ़ आदमी जिसका उम्र 40-50-60 साल हो गया हो अगर वो भी हाफिज़ कुरान बनना चाहे तो आसानी के साथ बन सकता है। भाई कैसे, 60 साल उम्र हो गया अब चाहे कि हाफिज़ कुरान बनना चाहे, ये कैसे हो सकता है? कहा करते थे कि अगर कोई इंसान, अगर कोई ज़ईफ़ आदमी है, बूढ़ा आदमी है, कुरान करीम हिफ्ज करना चाहता है तो अपने ज़िंदगी का मामूल बना ले कि बुढ़ापे की उम्र में हर दिन एक एक आयत याद करना है ज़ुबानी। अगर हर दिन एक एक आयत याद कर रहा है, जितना दिन हो वो हर दिन एक एक आयत याद कर रहा है ज़ुबानी। अगर खुदा ना खास्ता ये इरादा है हाफिज़ कुरान बनने का, हर दिन कुरान करीम में एक एक आयत याद कर रहे हैं, उसी दरमियान हमारा इंतकाल हो गया तो कोई बईद नहीं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कल क़यामत के दिन उठाएंगे तो हाफिज़ कुरान के सफ़ों में उठाएंगे, हाफिज़ कुरान के सफ़ों में उठाएंगे, क्योंकि हमने नियत कर चुका था कि कुरान करीम याद करके हाफिज़ कुरान बनेंगे, नियत के मुताबिक अल्लाह रब्बुल इज्जत फैसला करेंगे। हजरात गिरामी, इल्म हासिल करने का कोई भी वक्त मुतय्यन नहीं है, बचपन से लेके 55 तक किसी भी उम्र में इल्म हासिल कर सकते हैं। आप कुरान करीम के कुरान करीम की तालीम को फरोग दीजिए। माशाल्लाह हमारे मोहल्ले में मकतब चल रहा है,
आप हजरात बहुत ही खुश नसीब है, आप हजरात बहुत ही खुश नसीब है कि आपके बच्चे मकतब में जाके इल्म हासिल कर रहे हैं, और ऐसा इल्म जिस इल्म में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वादा किया है, कामयाबी का वादा किया है, कुरान करीम की तालीम हासिल कर रहे हैं। ये हमारे मोहल्ले वालों के लिए खुश नसीबी है, और हम सबकी जिम्मेदारी होती है इस मकतब को तरक्की देना, आगे को बढ़ाना। और अगर एक स्टाफ से एक उस्ताद से काम नहीं चल रहा है तो हम सबकी जिम्मेदारी है कि असातिज़ा को बढ़ा दें, असातिज़ा को बढ़ा दें, उनको अपने तरफ से तनख्वाह दें। अगर 100 बच्चा पढ़ रहा है और 100 बच्चा 200 रुपया महीना देगा तो साल में महीने में 20,000 हुआ, 10-20,000 में दो स्टाफ आराम करा कर जो पढ़ा सकते हैं। बड़े कह मकसद है, ये हमारे लिए खुशनसीबी है। अब हम सबको इस बात पे फिक्र करना है कि इसमें तालीम अच्छी हो, इसमें तालीम अच्छी हो, कुरान करीम तलफ्फुज़ के साथ पढ़ा जाए, कुरान करीम बच्चे जो सीख रहे हैं अच्छे तरीके से पढ़े सीखें, ये हम सबका ख्याल होनी चाहिए। आज माशाल्लाह छोटे छोटे बच्चे, मैं अहमद तो यहाँ आया हूँ एग्जाम लेने के लिए बच्चों का, माशाल्लाह सोच के मुताबिक बच्चे बताने लगते हैं, जवाब देने लगते हैं। मैं सवाल करता हूँ उससे पहले ही बच्चे बताने लगते हैं, ये क्या है? बच्चों की कामयाबी है, असातिज़ा किराम की कामयाबी है, हज़रत मौलाना तबरेज़ सर की मेहनत और लगन का ये बेहतरीन समरा है। दुआ कीजिए अल्लाह पाक हज़रत मौलाना तबरेज़ सर को सेहत कामला आजला मुस्तमिर अदा फरमाए। हज़रात गिरामी, साथ साथ यहाँ हिफ्ज की भी तालीम होनी चाहिए, हिफ्ज की भी तालीम होनी चाहिए। अगर हमारे मोहल्ले में लड़की अगर हिफ्ज करना चाहे तो मोहल्ले के मकतब में हिफ्ज कर सकती है। अल्लाह का शुक्र है हमारे रिश्तेदार में 5 से 6 लड़की हाफिज कुरान है, 5 से 6 लड़की हाफिज कुरान है, और वो हाफिज कुरान बनी किसी मदरसे में जाकर नहीं, अपने मोहल्ले के मकतब में बैठ कर कुरान करीम याद कर ली, अपने मोहल्ले के मकतब में बैठ कर कुरान करीम हिफ्ज़ कर ली। आज उनका इतना इज्जत किया जाता है औरतों के दरमियान, खुदा की कसम करता हूँ एक मर्द हाफिज कुरान का उतनी इज्जत नहीं होती है जितनी एक लड़की हाफिज कुरान जो बनी है उसकी इज्जत हो रही है। बड़े कह अभी मैंने खुतबे के बाद एक हदीस शरीफ पढ़ने का शर्फ हासिल किया था, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, कि तुम में सबसे बेहतरीन वो इंसान है जो कुरान को सीखे और सिखाए। सीखता है वो भी बेहतरीन इंसान, जो सिखाता है वो भी इंसान, वो भी बेहतरीन इंसान। आज हमारे मुआशरे में अगर कोई बेहतरीन इंसान है, तो अच्छा इंसान है, तो हाफिज कुरान है, वो उलमाए किराम है जो कुरान को सीखते और सिखाते हैं। अब आइए दोस्तों, जिन शख्सियत का इंतजार था, जिसे हमारा आप देखने के लिए पल के पावरे बिछा रखे थे, अब आइए मैं आपके जज्बात और एहसासात का ज्यादा इम्तिहान ना लेते हुए हजरत वाला हमारे बीच तशरीफ फरमा है। एक बार हम तमाम लोग नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, अज़मत कुरान, अज़मत कुरान, जनाब हाफिज वकारी अब्दुल बारी साहब कर्नाटका जिंदाबाद, जनाब हाफिज वकारी अब्दुल बारी साहब कर्नाटका जिंदाबाद। बैठ जाइए आप तमाम हजरात, बैठ जाइए। बहुत जल्द मैं आप तमाम हजरात के बीच कुछ प्रोग्राम के उसूल और ज़वाबित हैं, मैं चाहता हूं कि मुख्तसरन उसको जल्दी जल्दी पूरा कर लिया जाए और फिर उसके बाद बताया आज के इस प्रोग्राम का आगाज किया जाए। हमारे बीच हिंदुस्तान